हेलो स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को बीकॉम का जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग है उसमें चैप्टर नंबर फोर जो है कैश फ्लो स्टेटमेंट रोकड़ प्रवाह पत्रक उसमें मैं आज आप लोगों को सम नंबर एट करवाने वाली हूँ ये जो सम है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट सम है और यहाँ पे मैं वीडियोस में वीडियो के थ्रू जितने भी सम्स कराती हूँ वो सभी डिफरेंट टाइप के सम है ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान दे के समझना होगा तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट आप लोगों को एडिशनल इन्फॉर्मेशन में क्या बोला गया है ऊपर आप लोगों को बैलेंस शीट दिया गया है यहाँ पे लिखा है कि The balance sheet of uh, as Ashrit Limited on on 31st 31st March March 2011 and 31st March 2012 as follows. આપેલું છે उसके बाद यहाँ पेडिशनल इंफॉर्मेशन में आप लोगों को बोला गया सबसे फर्स्ट ड्यूरिंग ईयर 2011-12 प्रेफरेंस शेयर ऑफ रूपीज फिफ्टी थाउजेंड वेर रिडीम प्रीमियम दिस वाज डन पार्टली बाय ક્રિએટિંગ કેપિટલ રિડિમશન રિઝર્વ ફ્રોમ પ્રોફિટ એન્ડ પાર્ટલી બાય ઇસ્યુંગ ન્યૂ ઇક્વિટી શેર્સ ઓફ શેર થાઉઝન્ડ ધીસ ન્યૂ ઇક્વિટી શેર્સ વેર ઇશ્યુડ પ્રીમિયમ ધ પ્રીમિયમ ઓન રિડિમ્શન ઓફ પ્રેફરન્સ શેર વોઝ મેડ આઉટ ઓફ ધ પ્રીમિયમ રિસિવડ ઓન ઇસ્યુ ઓફ ન્યૂ ઇક્વિટી શેર્સ એટલે કે ગુજરાતીમાં આપેલું છે કે બે હજાર બાર તેર ના વર્ષ દરમિયાન પચાસ હજાર પ્રેફરન્સ શેરના નાણાં પાંચ ટકા પ્રીમિયમે પરત કરવામાં આવ્યા હતા તે માટે જરૂરી રકમ પૈકી થોડી નફામાંથી મૂડી પરત અનામત ઉભું કરીને અને થોડી રકમ ત્રીસ હજારના નવા શેર બહાર પાડીને મેળવવામાં આવી આ ઇક્વિટી શેર દસ ટકા પ્રીમિયમ બહાર પાડવામાં આવ્યા હતા અને પ્રેફરન્સ શેર પરત પ્રીમિયમ બહાર પાડેલ નવા ઇક્વિટી શેર પર મળેલા મળેલા પ્રીમિયમ સાથે માંડી વાળવામાં આવ્યું છે ઠીકે આપ લોકો ઇન્ફોર્મેશન દી ગઈ બાદ आगे जो इंफॉर्मेशनस दी गए वो हम लोग वन बाय वन देखते जाएंगे तो यहां पे सबसे फर्स्ट हम लोग सॉल्व करेंगे इसको ठीक है उससे पहले यहां पे आप लोगों को कैश फ्लो स्टेटमेंट बना देना है એટલે કે રોકડ પ્રવાહ પત્રક બનાવવાનું રહેશે उसमें फर्स्ट ए आता है કેશ ફ્લો ફ્રોમ ઓપરેટિંગ એક્ટિવિટી એટલે કે કામગીરી પ્રવૃત્તિમાંથી ઉદ્ભવતો રોકડ પ્રવાહ उसके बाद बी आता है કેશ ફ્લો ફ્રોમ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ એક્ટિવિટી એટલે કે રોકાણોની પ્રવૃત્તિમાંથી ઉદ્ભવતો રોકડ પ્રવાહ उसके बाद सी आता है कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंशियल एक्टिविटी ऐसे नाणा की प्रवृत्ति माथी उद्भव तो रोकड़ प्रवाह ठीक है इस तरह से आप लोगों को करना है देन उसके बाद यहां पे आप लोगों को जो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन दी गई उसमें क्या करना है तो जितने भी प्रेफरेंस शेयर है वो 5 परसेंट प्रीमियम के साथ रिडीम करना है ऐसे परत करवाना चाहिए ठीक है तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे आप लोगों को अकाउंट प्रिपेयर करना है कौन कौन से अकाउंट हम लोग यहाँ पे प्रिपेयर करने वाले हैं तो सबसे फर्स्ट हम लोग बैलेंस शीट में देखेंगे तो यहाँ पे फिक्स असेट्स उसके बाद इन्वेस्टमेंट ये दोनों अकाउंट आप लोगों को प्रिपेयर करने उसके बाद यहाँ पे लाइब्रिटी साइड फर्स्ट आएगा इक्विटी शेयर उसके बाद प्रेफरेंस शेयर उसके बाद सिक्योरिटी प्रीमियम कैपिटल रिडम्स रिजर्व उसके बाद रिजर्व फंड दिया गया है वो उसके बाद यहाँ पे प्रोविजन फॉर टैक्सेशन और डेप्रिशिएशन फंड जो दिया गया है उसका भी अकाउंट हम लोग प्रिपेयर करेंगे ठीक है उसके बाद यहाँ पे प्रपोज डिविडेंड बोला गया है तो उसका भी अकाउंट प्रिपेयर करेंगे तो इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को अकाउंट प्रिपेयर करने है ठीक है तो अभी यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर की हम लोग बात करें तो प्रेफरेंस शेयर में क्या है तो फिफ्टी थाउजेंड के यानी कि एटी थाउजेंड माइनस करेंगे थर्टी थाउजेंड आप लोगों को ये अकाउंट जो प्रिपेयर किया उसमें ब्रॉड डाउन और क्रेडिट डाउन जो होता है वो लिख देना है ठीक है असेट साइड जितना भी होता है ब्रॉड डाउन वो डेबिट साइड आता है एटले के बाकी आगे लावे हो जो हो तो उधर बाजू आपसे और लायबिलिटी साइड जो ब्रॉड डाउन होता है वो यहाँ पे क्रेडिट हो जाता है ठीक है एटले बाक की बाकी अगला जमा थे जैसे अभी यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर में आप लोगों को क्या करना है इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है फिफ्टी थाउजेंड तो फिफ्टी थाउजेंड आप लोगों को रिडीम करना है एटले की परत करवाना चाहिए विथ फाइव परसेंट प्रीमियम ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को करना क्या है तो सबसे फर्स्ट लिखना होगा बैंक अकाउंट एटले के बैंक खाते और अमाउंट कितनी फिफ्टी थाउजेंड प्लस 5% तो कितना आएगा 52500 इतना आप लोगों को रिडीम करना है ठीक है એટલે કે પરત કરવાના રહેશે તો ઉસકે લિયે આપ લોકો કો સબસે ફર્સ્ટ કરના ક્યા હે યહાં પે ક્યા હો રહા હે કેસ આઉટ ગોઈંગ હો રહા હે ઠીક હે એટલે કે રોકડ જે છે તે જ જસે તો યહાં પે સી મે હમ લોગ માઈનસ કરેંગે પ્રેફરન્સ શેર રિડીમ कितना है 52500 ઠીક હે ઇતના કર દેના હે એન ઉસકે બાદ યહાં પે યે જો 50000 કે અમાઉન્ટ હે વો કહા સે આપ લોગ લે કે આએંગે તો સબસે ફર્સ્ટ આપ લોગો કો બોલા ગયા હે કી જો सीआरआर એકાઉન્ટ હે ઉસમે સે थोड़ी अमाउंट हम लोग लेके आएंगे ठीक है तो इसमें कितनी ले सकते हैं तो ट्वेंटी थाउजेंड ही ले सकते हैं तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे प्रेफरेंस शेयर में कितनी आएंगी अमाउंट ट्वेंटी थाउजेंड ठीक है और ये प्रेफरेंस शेयर में तो हम लोग अमाउंट लेके जाएंगे मगर ये जो बाकी का ट्वेंट यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड उसकी एंट्री आप लोगों को पीएनएल अकाउंट में भी करन, करनी है हो, होगी ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को प्लस कर देना है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व ठीक है और अमाउंट कितनी आएगी ट्वेंटी थाउजेंड की अमाउंट इसकी इस तरह से एंट्री करनी है देन उसके बाद बाकी के जो थर्टी थाउजेंड है वो इक्विटी शेयर आप लोगों को इश्यू करना है ठीक है विथ टेन परसेंट प्रीमियम तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तो आप लोगों को लिखना होगा कि बैंक अकाउंट एटले के बैंक खाते और अमाउंट कितनी आएगी थर्टी थाउजेंड की अमाउंट आ जाएगी ठीक है तो यहाँ पे ये जो अमाउंट है अकाउंट जो है वो क्लोज हो जाएगा इस तरह से वन लैख थर्टी थाउजेंड ठीक है उसके बाद यहाँ पे टेन परसेंट प्रीमियम के साथ बोला था तो हम लोगों ने यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम का अकाउंट ऑलरेडी प्रिपेयर किया ही है ठीक है तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना होगा तो यहाँ पे लिखना है बैंक अकाउंट और अमाउंट कितनी आएगी थ्री की अमाउंट आ जाएगी ठीक है उसके बाद यहाँ पे जो अगर हम लोग टोटल करते हैं तो यहाँ पे कितना हो जाएगा एटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और यहाँ पे हो रहा है एटी एटी थाउजेंड तो आप लोगों को बाकी के जो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड है वो कौन से अकाउंट में लेके जाना है तो वो लेके जाएंगे हम लोग सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट में या जामीनगिरी प्रीमियम खाते और अमाउंट आएगी एटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ये जो सिक्योरिटी प्रीमियम में हम लोगों ने क्या किया है यहाँ पे क्रेडिट किया है तो सिक्योरिटी प्रीमियम के अकाउंट में डेबिट हो जाएगा या जामीनगिरी प्रीमियम खाते उधर थे जैसे तो यहाँ पे आप लोगों को लिखना होगा प्रेफरेंस शेयर अकाउंट ठीक है अमाउंट आएगी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड की तो यहाँ पे इस तरह से ये अकाउंट जो है वो थ्री थाउजेंड के साथ क्लोज हो जाएगा ठीक है इस तरह से कर देना है यानी कि ये एक जो इंफॉर्मेशनस आप लोगों को दी गई है उसकी टोटल इतनी एंट्रीया करनी है आप लोगों को उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सेकंड नंबर की इंफॉर्मेशनस की इस तरह से दी गई है तो डिसाइडेड टू वैल्यू द स्टॉक ऑफ स्टॉक एट कॉस्ट फ्रॉम द ईयर 2011 12 वेयर एल अर्लियर द प्रैक्टिस वाज

वक्त प्रवर्तमान पद्धति मुजब ग जय आका स्टॉक जो है पड़तर कीमत बराबर गणेल है ठीक है तो इसमें आप लोगों को करना क्या है तो सबसे फर्स्ट आप लोगों को करना क्या होगा यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन दी गई है स्टॉक के बारे में वो हम लोग देखेंगे तो ओपनिंग कितना है वन लेख एट थाउजेंड ठीक है तो वन लेख एट थाउजेंड जो आप लोगों को दिया गया है वो किसके सामने है तो नाइनटी परसेंट के सामने ठीक है यानी कि हंड्रेड में से टेन परसेंट हम लोग लेस करेंगे यहाँ पे ऑलरेडी बोला है इसीलिए ठीक है यहाँ पे टेन परसेंट लेस बोला है इसीलिए तो यहाँ पे नाइन्टी तो के सामने वन लाख एट थाउजेंड है तो हंड्रेड के सामने कितना इस तरह से कैलकुलेशन करना है तो वन हंड्रेड इंटू वन लेख एट थाउजेंड और डिवाइडेड बाय नाइन्टी हम लोग करेंगे तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आप लोगों को आंसर मिल जाएगा ठीक है तो यानी कि इसमें करना क्या है तो कितना इंक्रीज हुआ स्टॉक में तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड माइनस वन एट थाउजेंड तो आप लोगों को ट्वेल्व थाउजेंड का अमाउंट मिल जाएगा वो यहाँ पे प्लस कर देना होगा अभी यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है ठीक है तो असेट्स में हम लोग क्या करते हैं तो इंक्रीज होता है तो डिक्रीज करते हो डिक्रीज होता है तो प्लस करते हैं ठीक है थीके? तो यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है तो डायरेक्टली माइनस करना होगा स्टॉक इंक्रीज ठीक है अमाउंट आएगी ट्वेल्व थाउजेंड की ठीक है इस तरह से इसकी एंट्री करनी है देन उसके बाद यहाँ पे आगे, आगे आप लोगों को थर्ड नंबर की इंफॉर्मेशन दी गई है कि पचास हजार मूल कित एक मिलकत जहां पर घसारो दस हजार है पिस्तालीस हजार ठीक है तो इसमें आप लोगों को कैल्क्युलेसन किस तरह से करना है तो सबसे फर्स्ट यहाँ पेस्ट प्राइस आप लोगों को कितना दिया गया है तो 50000 की कॉस्ट प्राइस है तो यहां पे लिखेंगे 50000 उसमें एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन कितना है એટલે કે एकत्रित થયેલ ઘસારો કેટલો છે તો 10000 એ વો લેસ કરી દેગે ઠીક હે તો યાની કે બાકી કા 40000 કા અમાઉન્ટ બચેગા ઓર કિતને મેં યહાં પે સોલ્ડ કી એટલે કે કેટલા મે વેચાણ કર્યું છે તો 45000 મે સોલ્ડ કી યાની કે 5000 કા આપ લોગો કો प्रॉफिट मिल जाएगा ठीक है एटले की नफो मरसे तो यानी कि फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट जो है वो डायरेक्टली यहाँ पे आप लोग को माइनस करना है कि प्रॉफिट ऑफ सेल ऑन फिक्स रूपीज फाइव थाउजेंड ठीक है उसके बाद फिक्स असेट्स में आप लोगों को क्या करना है तो यहाँ पे लिखना होगा बैंक अकाउंट और अमाउंट आएगी फोर्टी फाइव थाउजेंड की और यहाँ पे लिखना होगा पीएनएल अकाउंट नफा नुकसान खाते फाइव थाउजेंड अमाउंट की ठीक है इस तरह से लिख देना है उसके बाद, इसके ऊपर अक्यूमुलेटेड एप्रिशिएशन कितना था एकत्रित है घसारो के टेन थाउजेंड तो तो, आएगा तो यहाँ पे आप लोगों को लिख देना है टेन थाउजेंड अमाउंट ठीक है उसके बाद यहाँ पे जो उसके बाद हम लोगों ने जो डेप्रिशिएशन अकाउंट प्रिपेयर किया है कि जो घसारा नु खातू बना चे उसमें यहाँ पे हम लोगों ने क्रेडिट किया है तो इस ये अकाउंट हम लोग क्या कर देंगे डेबिट कर देंगे और लिखेंगे फिक्स असेर्स अकाउंट और रुपीस आएगा टेन थाउजेंड का ठीक है इस तरह से इसकी एंट्री करनी है देन उसके बाद आगे यहाँ पे फोर्थ नंबर का आप लोगों को क्या बोला गया है तो प्रपोज डिविडेंड ऑफ द लास्ट ईयर वॉज पेड एंड टैक्स ऑफ थर्टी फाइव थाउजेंड ऑफ लास्ट इल्सो ठीक है गुजराती में छे के गया वर्ष सूचित डिविडेंड चुक है करवेरा रकम पांच हजार फर्स्ट हम लोग डिविडेंड देखते हैं तो यहाँ पे प्रपोज डिविडेंड का अकाउंट हम लोगों ने प्रिपेयर किया है उसमें पहले का कितना था टेन थाउजेंड तो वो ऑलरेडी यहाँ पे जाएगा बैंक अकाउंट में यानी कि पे कर दिया कितना टेन थाउजेंड ठीक है तो पे किया यानी कि सी में आप लोगों को फाइनेंशियल एक्टिविटी में माइनस करना होगा पेमेंट ऑफ डिविडेंड कितना आएगा टेन थाउजेंड रुपीज का माइनस कर देना है ठीक है उसके बाद यहाँ पे प्रपोज डिविडेंड कितना हो जाएगा तो ट्वेल्व थाउजेंड प्रपोज डिविडन फॉर करंट ईयर चालू एटी तो इसके लिए ये क्या हो जाता है प्रपोज डिविडेंड करंट ईयर का तो इसीलिए आप लोगों को यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्टिविटी में प्लस करना होगा कि प्रपोज डिविडेंड और अमाउंट आएगी यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज की ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को करना है देन उसके बाद यहाँ पे आगे हम लोग देखेंगे

अगर यहाँ पे हम लोग डिफरेंस निकाले तो कितना आएगा डिफरेंस तो 35,000 प्लस 50,000 उसमें से लेस करेंगे 40,000 तो आप लोगों को 45,000 का अमाउंट मिलेगा तो 45,000 क्या हो जाएगा यहाँ पे प्रोविजन हो जाएगा टैक्स के लिए फॉर करंट ईयर ठीक है એટલે કે ચાલુ વર્ષની કરવેરાને જોગવાઈ થઈ જશે તો અહીંયા પે આપ લોકો પ્લસ કરવો હોગા કે પ્રોવિઝન ફોર ટેક્સ ઓર અમાઉન્ટ આएगी 45000 ની એટલે કે 45000 ની રકમ આવશે. ઉસકે બાદ આગળ અહીંયા પે આપ લોકો કો જિતને ભી ઇન્ફોર્મેશન્સ દી ગઈ થી વો હમ લોકો ને લે લીએ ઠીક હે. તો અભી સબસે ફર્સ્ટ અહીંયા પે આપ લોકો કો એકાઉન્ટ ક્લોઝ કરના એટલે કે જેટલા પણ ખાતા છે તે બંધ કરવામાં આવશે. તો અહીંયા પે ફિક્સ એસેટ્સ કે એકાઉન્ટ હમ લોકો ક્લોઝ કરેંગે તો ઉસમે यहाँ पे कितना होगा तो फोर्टी फाइव थाउजेंड प्लस टेन थाउजेंड प्लस टू लेख फिफ्टी थाउजेंड इसमें से लेस करेंगे टू लेख और लेस करेंगे फाइव थाउजेंड तो आप लोगों को वन लेख का क्या मिल जाएगा परचेस यानी लेके खरीदी मल से तो बी यानी कि इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी में आप लोगों को माइनस करना होगा परचेस ऑफ फिक्स असेट्स रुपीस आएगा वन लेख ठीक है और उसके बाद यहाँ पे जो सेल किया था फोर्टी फाइव थाउजेंड के साथ तो वो हम लोग प्लस करेंगे सेल और फिक्स रुपीस आएगा ठीक है इस तरह से ये अकाउंट क्लोज हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अकाउंट में कितना आएगा तो सिक्सटी थाउजेंड माइनस फोर्टी थाउजेंड तो आप लोगों को ट्वेंटी थाउजेंड का डिफरेंस मिल जाएगा ये हो जाएगा परचेस ठीक है और जाएगा बैंक अकाउंट में एटले के थे बैंक खाते खरीदी ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को माइनस करना होगा परचेस ऑफ इन्वेस्टमेंट एट्ले के रोकाणों की खरीदी कर अमाउंट आएगा यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड ठीक है इस तरह से कर देना है देन उसके बाद यहाँ पे इक्विटी का अकाउंट क्लोज हो गया था ठीक है ये चारों अकाउंट यहाँ पे क्लोज हो गए हैं उसके बाद यहाँ पे जो टैक्स का अकाउंट है वो भी क्लोज हो जाएगा डेप्रिशिएशन अभी बाकी रहेगा ठीक है डेप्रीसिएशन में कितना है यहाँ पे टेन थाउजेंड प्लस वन लेख यानी कि वन लेख टेन थाउजेंड उसमें से माइनस करेंगे फोर्टी एट थाउजेंड तो आप लोगों को सिक्सटी टू थाउजेंड का डिफरेंस मिल जाएगा ठीक है तो सिक्सटी टू थाउजेंड क्या हो जाएगा तो पीएनएल में हम लोग लेके जाएंगे और रिटर्न ऑफ कर देंगे ठीक है एटले के नफा नुकसान खाते लहजा माउस मांडीवाड़ा माउप से सिक्सटी टू थाउजेंड तो यहाँ पे डायरेक्टली आप लोगों को प्लस कर देना है डेप्रिशिए रिटर्न ऑफ और अमाउंट आएगी सिक्सटी टू थाउजेंड की ठीक है इस तरह से लिख देना है देन उसके बाद यहाँ पे जो प्रपोज डिविडेंड है उसका अकाउंट हम लोगों ने क्लोज कर दिया था उसके बाद लास्ट आता है यहाँ पे रिजर्व फंड दिया गया है ठीक है एटले के अनामत भंडोड़ आप उसका अगर यहाँ पे हम लोग डिफरेंस निकले तो टेन थाउजेंड का डिफरेंस आएगा वो हम लोग लेके जाएंगे पी एन एल अकाउंट में ठीक है और यहाँ पे मैंने जनरल रिजर्व लिखा है ठीक है तो अमाउंट आएगी टेन थाउजेंड का जो हम लोगों को रिटर्न ऑफ करना है कि मांडीवाड़ा ठीक है उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को करना क्या है तो सबसे फर्स्ट देख लेना है कि हमारी फिक्टिशियस असेट यहाँ पे है या नहीं अवास्तविक मिलको तो आप छे के नहीं तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं दिया गया तो लास्ट में अभी आप लोगों को यहाँ पे इतना इतना टोटल करना है ठीक है और यहाँ पे सबसे फर्स्ट जो पी एन एल अकाउंट का डिफरेंस है वो भी लिख देंगे तो थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में से लेस करेंगे ट्वेंटी थाउजेंड तो आप लोगों को रिमेनिंग सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड मिल जाएगा ठीक है इतना यहाँ पे हो जाएगा डिफरेंस इन पी एन एल अकाउंट ठीक है नफा नुकसान में तो यहाँ पे सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड प्लस करेंगे ट्वेंटी थाउजेंड प्लस टेन थाउजेंड उसमें से माइनस करेंगे फाइव थाउजेंड माइनस ट्वेल्व थाउजेंड प्लस फोर्टी फाइव थाउजेंड प्लस ट्वेल्व थाउजेंड प्लस सिक्सटी टू थाउजेंड तो यहाँ पे आएगा वन लैख फोर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ठीक है इतना यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा उसके बाद यहाँ पे आप लोग को करना क्या है तो असिट साइड सबसे फर्स्ट हम लोग देखेंगे तो ये ये दोनों इंफॉर्मेशन हम लोगों ने ले लिए ठीक है उसके बाद यहाँ पे स्टॉक आता है तो स्टॉक की वैल्यू हम लोगों ने वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड फाइन की थी तो यहाँ पे लिख देंगे वन लैख ट्वेंटी थाउजेंड उसके बाद इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है इंक्रीज हो रहा है ठीक है लेकिन तो हम लोग यहाँ पे लेस कर देंगे कि स्टॉक इंक्रीज और अमाउंट आएगी थर्टी थाउजेंड की उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को डेटर्स दिया गया के दार वापस उसमें क्या हो रहा है डिक्रीज हो रहा है के घटाड़ो था सिक्सटी फाइव थाउजेंड माइनस फिफ्टी थ्री थाउजेंड तो कितना डिक्रीज हो रहा है ट्वेल्व थाउजेंड तो यहाँ पे क्या डिक्रीज हो रहा है तो हम लोग प्लस करेंगे कि डिक्रीज इन डेटर्स और अमाउंट आएगी ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज की ठीक है उसके बाद यहाँ पे आगे हम लोग साइड देखेंगे तो इक्विटी आ आ गया गया उसके बाद प्रेफरेंस भी सिक्योरिटी प्रीमियम हम लोगों ने ले लिया उसके बाद ये अकाउंट भी ले लिया उसके बाद यहाँ पे लास्ट में क्या आता है क्रेडिटर्स तो उसमें क्या हो रहा है इंक्रीज हो रहा है के हो था से, के कितना हो रहा है टेन थाउजेंड का तो डायरेक्टली प्लस कर देंगे यहाँ पे क्रेडिटर्स इंक्रीज ठीक है ले रो उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को डेप्रिशिएशन अकाउंट दिया गया वो हम लोगों ने ले लिया उसके बाद बैड डेप रिजर्व दिया गया है घालखाद अनामत आप डिक्रीज हो रहा है ठीक है घटाड़ो था कितना हो रहा है टू थाउजेंड रुपीज का तो डायरेक्टली माइनस कर देना है टू थाउजेंड ठीक है इस तरह से कर देना है देन उसके बाद वन लेख फोर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड उसमें से लेस करना होगा थर्टी थाउजेंड प्लस ट्वेल्व थाउजेंड प्लस टेन थाउजेंड माइनस टू थाउजेंड और लास्ट में हम लोग माइनस करेंगे थर्टी फाइव थाउजेंड तो फाइनल आप लोगों को वन लेख फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का आंसर मिल जाएगा ठीक है उसके बाद यहाँ पे आप को करना क्या है तो आगे अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे सेकंड नंबर की इन्फॉर्मेशन से उसका फाइनल टोटल करेंगे तो फोर्टी फाइव थाउजेंड माइनस ट्वेंटी थाउजेंड माइनस वन लेख तो आप लोगों को यहाँ पे माइनस में सेवेंटी फाइव थाउजेंड आंसर मिल जाएगा ठीक है देन उसके बाद यहाँ पे हम लोगों ने जो न्यू इक्विटी शेयर्स इश्यू किए थे ठीक है यानी कि कैश जो है वो इनकमिंग है रोकड़ा से तो यहाँ पे आप लोग को एड करना होगा थर्टी थाउजेंड के साथ ठीक है उसके बाद यहाँ पे थर्टी थाउजेंड जो था उसके ऊपर प्रीमियम कितना था तो थ्री थाउजेंड प्रीमियम था ठीक है त्रन हजार यहाँ अगर प्रीमियम है तो वो भी आप लोग को अलग से यहाँ पे लिखना है ठीक है तो इसका फाइनल हम लोग टोटल करेंगे तो थर्टी थाउजेंड माइनस करेंगे फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड माइनस टेन थाउजेंड प्लस करेंगे थ्री थाउजेंड तो फाइनल आप लोगों को ट्वेंटी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का आंसर मिलेगा ठीक है तो अभी ये तीनों का हम लोग टोटल करेंगे तो वन लेख फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड उसमें से लेस करेंगे सेवेंटी फाइव थाउजेंड और लेस करेंगे ट्वेंटी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तो फाइनल आप लोगों को जीरो आंसर मिल जाएगा ठीक है यानी कि ये हम लोगों ने क्या किया ए प्लस बी प्लस सी किया उसके बाद प्लस हम लोग करेंगे ओपनिंग जो दिया गया है कैश का उतना ठीक है तो कैश का ओपनिंग कितना दिया गया वन थाउजेंड तो इसमें प्लस करेंगे वन थाउजेंड तो फाइनल आप लोगों को 1000 का आंसर मिल जाएगा ठीक है એટલે કે યાની કી યહા પે ક્લોઝિંગ કેટના હે 1000 હી હે ઓર યહા પે ہمارا ક્લોઝિંગ 1000 હી આયા ઠીક હે યાની કી યે સમ જો હે વો ہمارا ટેલી હો રહા હે તો યે જો સમ નંબર 8 હે વો ہمارا રાઈટ હે ઠીક હે તો યહા પે જબી ભી આપ લોગો કો એક્ઝામ મેં ઇસ ટાઈપ કા સમ પૂછા જાય તો ઇસ તરહ સે સોલ્વ karna hai ઠીક હે આઈ હોપ યુ અન્ડરસ્ટેન્ડ એન્ડ થેન્ક યુ ઓલ